4 दिन बाद उसका बर्थडे था 10 अक्टूबर को। खुद अपने हाथों से जहर पिला रहे थे, अपने बच्चे को स्लो पॉइजन दे रहे थे, दिन ब दिन उसको मौत के मुंह में ढकेल रहे थे। हम हमारे हाथों से देते थे, हमें नहीं मालूम था कि पॉइजन दे रहे हैं हमारे बच्चे को। ऐसा मालूम होता तो हम क्यों देते। अफसाना को जिंदगी भर ये अफसोस रहेगा, जिस बच्चे का 4 दिन बाद जन्मदिन मनाने का प्लान किया, उसे ही सरकारी स्वास्थ्य व्यवस्था की जहरीली खामियों की वजह से मध्य प्रदेश के छिंदवाड़ा में वो जहरीला कफ सिरप पिलाना पड़ा, जिससे उसैद की जान चली गई। पूरे मोहल्ले की शांति, इतना खूबसूरत और हेल्दी बच्चा था वो कि हर कोई उसका दीवाना था, हर कोई उससे बात करता था। जब वो यहाँ से निकलता था ना, उससे बात किए बगैर कोई नहीं जाता था। हमसे ज्यादा हमारे मोहल्ले वाले प्यार करते थे उससे, उनकी गोद में खेला बड़ा है वो। उसैद, अदनान और इन जैसे 14 बच्चे अकेले मध्य प्रदेश के छिंदवाड़ा में केवल एक कफ सिरप की वजह से पिछले 40 दिन से ज्यादा वक्त के बीच जान गंवा बैठे। परिवार 40 दिन अपने बच्चों को गंवाते रहे। 3 साल 11 महीने के उसैद के पिता यासीन को इसी कफ सिरप को बेटे को पिलाने की वजह से किडनी फेल होने के बाद इलाज के लिए अपना ऑटो तक बेचना पड़ा। मैं ऑटो चलाता था, ऑटो तो खैर बेच दिया इलाज के दौरान। अच्छा, आप कह रहे कि ऑटो तक आपको बेचना पड़ गया इलाज के लिए, तो और क्या वजह रही? मतलब कितना महंगा इलाज हो पाया उसका? एक दिन में कितना खर्चा होता था डायलिसिस का? डायलिसिस का सर एक दिन में 30 से 35 हजार रुपए समथिंग लगते थे, दवाई गोली सहित। उसैद की तरह 5 साल के अदनान के दादा अपने पोते के आखिरी जन्मदिन की तस्वीर दिखाते हैं। अदनान भी मध्य प्रदेश में छिंदवाड़ा के उन बच्चों में से एक है जिसकी मौत की वजह ये कफ सिरप बना। जिस मासूम बच्चे को माँ खुशी के साथ, दादी उसकी खुशी के साथ लेके गोद में प्यार करती है, और आखिरी समय में उसको कैसे विदा करी होगी ये पीड़ा से वो लोग नहीं गुजरे हैं जिन्होंने ये हादसा किए हैं। अगर उनके ऊपर ये दिल पे बीतती तो उनके क्या हाल होते थे। हाँ, कि मेडिसिन बनाने में वो क्यों इतनी लापरवाही कर रहे हैं, छोटे छोटे मासूम बच्चों की जान से खेल रहे हैं। मैं तो कहूँगी कि जिसने भी ये लापरवाही किए हैं उनको सख्त से सख्त कार्रवाई होना चाहिए। अब सवाल है कि मध्य प्रदेश में जहरीले कोल्ड ड्रिप सिरप को पिलाने का जिम्मेदार कौन है? क्या वो डॉक्टर जिन्होंने कोल्ड ड्रिप कफ सिरप बच्चों को पीने के लिए लिखा, जिन्हें पुलिस ने गिरफ्तार भी कर लिया? लेकिन सवाल है कि डॉक्टर कैसे जिम्मेदार, जबकि डॉक्टर वही दवा लिखते हैं जो सरकारी जांच के बाद बाजार में बिकने के लिए आती है। इसके लिए सरकार लापरवाह है ना, क्यों ऐसा केमिकल निकाले, बच्चों के जहर दिए। डॉक्टरों की कोई गलती नहीं, डॉक्टरों ने तो दे दिए। अब उनको भी ये नहीं मालूम था कि इसमें जहर मिला है। मध्य प्रदेश से लेकर राजस्थान तक कफ सिरप से बच्चों की मौत में एक पैटर्न सरकारी देखा गया। राजस्थान में भी एक जगह डॉक्टर फार्मासिस्ट पर कार्रवाई की गई। मध्य प्रदेश के छिंदवाड़ा में तो दवा लिखने वाले डॉक्टर की गिरफ्तारी कर ली गई, लेकिन राजस्थान से लेकर मध्य प्रदेश तक ड्रग कंट्रोलर को केवल हटाया गया। व्यक्तिगत घटना के कारण से जिन बच्चों की दुखद मृत्यु हुई, मैं आज स्वयं छिंदवाड़ा जिले के परासिया के पास के न्यूटन गांव में भी आया हूं, और जैसे कि जानकारी आई तुरंत जितना हो सकता है प्रशासन के माध्यम से आज भी हमने ड्रग कंट्रोलर को हटाने का बताया है। डिप्टी ड्रग कंट्रोलर जिनकी जवाबदेही उनको सस्पेंड किया है, इंस्पेक्टर को भी सस्पेंड किया। और दुख की इस घड़ी में खासकर जिस कंपनी से माल बन के आया है उस कंपनी के खिलाफ भी कार्रवाई तमिलनाडु सरकार से कहा कि वो उस पर कठोर कार्रवाई कर। ये सब सुनकर ये मत सोचे कि सरकार बड़ी तेज कार्रवाई कर रही है, क्योंकि मध्य प्रदेश में जहां भोपाल से छिंदवाड़ा की दूरी 313 किलोमीटर है और इस दूरी को पूरा करने में जहां 6 घंटे केवल लगते हैं, वहां मुख्यमंत्री मोहन यादव को छिंदवाड़ा तक पहुंचने में 33 दिन लग गए। 4 सितंबर को पहले बच्चे की जान गई, उसके बाद अब तक 14 बच्चों की मौत के बाद सरकार सांत्वना देने उनके घर पहुंची। हमने तो यही कहा कि किसी हालत में दवाई फैक्ट्रियों पे प्रॉपर जांच हो, और रैंडम हमारे यहाँ के भी अधिकारी जांचें, भले किसी कंपनी किसी राज्य से भी आए, लेकिन हमारे अधिकारी भी इसकी चिंता करें, इसलिए हम प्रॉपर निर्देश जारी किए हैं। मैं दुख की इस घड़ी में परिवार के साथ हूँ, और ये संवेदनशील मुद्दा है। इस मुद्दे पे हम सब दुख के साथ इस कष्ट से, और जो पीड़ित पक्ष है, बच्चे हैं, उनके लिए भी हमने कहा उनको अच्छे से अच्छा बेहतर इलाज हो सके, जो प्रबंधन लगेगा सरकार सबका। मुख्यमंत्री को छिंदवाड़ा में बच्चों की जान कफ सिरप से जाने का कितना दुख था, इसका वीडियो रविवार से चर्चा में है, जब वो दूरबीन से वाइल्ड लाइफ सेंचुरी का आनंद लेते दिखे। जब छिंदवाड़ा में जहरीला कफ सिरप पीकर बच्चों की जान गई थी, तब खुद की नैतिकता पर सवाल आने से पहले मुख्यमंत्री मोहन यादव काजीरंगा नेशनल पार्क में हाथियों की उम्र कितनी है पता कर रहे थे। कितनी उम्र का है?
ये जंगल का इसी के बाद मुख्यमंत्री को छिंदवाड़ा की याद आती है, बच्चों का कष्ट याद आता है और सवाल यह आता है कि प्रदेश में कौन सी दवा कहां से आकर बिकती रहेगी। इसको जांचने का जिम्मा जिनके कंधों पर है, अगर वही सोते रहे तो क्या केवल पद से हटाना ही बहुत है या फिर गिरफ्तारी उन अधिकारियों की भी होगी। रवीश पाल सिंह, छिंदवाड़ा, आज तक।